Okay, today we are starting with chapter 4 of our NCERT book. I am on page number 46 and the name of the chapter is Animal Kingdom. Okay, bete, what we are going to study in this chapter, we are going to study in detail about the different phyla of animal classification. Okay, as you know that if we are talking about animal kingdom, so it is actually kingdom Animalia and under the five kingdom system of classification. Okay, after kingdom Plantae, we have this kingdom, which is kingdom Animalia. So all the members of kingdom Animalia, they are the multicellular advanced type of animals. Okay, so all the animals, they come under kingdom Animalia. Secondly, they are multicellular and advanced type of organisms. So they have well-developed bodies. Okay. With a different type of organ systems that are successfully working in their body. So here in this chapter, I am going to tell you in detail about the criteria that is used by scientists for the classification of different animals. Okay, but so what is the basis of classification that we are going to study in detail? You have also learned about the broad classification of kingdom Animalia in class 9th also under the chapter diversity among the living world. ये chapter आपने class 9th में पढ़ा था diversity वाला, जिसमें आपको हमने discuss किया था about the features of different phylums. Now you are going to study in detail about these phylums more. Okay बेटे, so what is the basis of classification in kingdom Animalia, that I am going to tell you. As you have learned in plant kingdom, as there is a diversity among the different plant species, so similar is the case with the members of kingdom Animalia too. Okay, as I have already told you that they are multicellular type of organism, they are advanced type of organism, and so many species of these animals are available. So there is a broad diversity that is actually found in different members of kingdom Animalia. So we are not able to study each and every features because of this diversity. So to make the diversity, ठीक है, memorable to us, ताकि हम उसे अच्छे से जो है memorize कर सके, हम क्या करते हैं, kingdom Animalia जो है उसमें present जितने भी animals हैं, ठीक है, on the basis of certain features they classify these organisms. And we have prepared a detailed chart of the classification of kingdom Animalia. Okay, bete, so first of all, I'm going to tell you that what are the various characters that actually form the basis of classification in kingdom Animalia. So following are the characters that are visible to your to you in your screen. Number one, levels of organization. ठीक है बेटे, on the basis of levels of organization, we have divided kingdom Animalia into different phyla, and all of their members of these phyla, they have different level of organization. So what are these levels of organization actually? तो उसमें देखिए levels of organization जो है उसके अंदर हमारे पास animals जो हैं उनमें अलग अलग levels पाए जाते हैं. ठीक है, whether cells are the main units. ठीक है, क्या एनिमल की बॉडी जो है वो सिर्फ सेल लाइक कंपोनेंट से मिलकर बनी हुई है, देन दे हैव द सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, एंड इन सर्टेन एडवांस टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म ऑल ऑफ दीस सेल्स दे जॉइन टुगेदर टू फॉर्म द टिश्यूज. ठीक, सो दे हैव टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, एंड अ लिटिल बिट मोर एडवांस्ड एनिमल्स दे हैव ऑल ऑफ दीस टिश्यू, दे वर्क इन अ कोऑर्डिनेटेड मैनर टू फॉर्म ऑर्गन्स. And all of these organs, they are working in the body of the animal, so they have organ level of organization. And if all the organs, they are successfully coordinated to form organ system, then the animal have organ system level of organization. So animals जो हैं वो multicellular होते हैं, और वो कहते हैं कि ये सभी जो हैं उनके अंदर same जो है pattern नहीं होता है organization of cells का. उसके कुछ ऐसे animals हैं जैसे for example the members of the phylum Porifera. ठीक है बेटे, members of the phylum Porifera का अगर हमने example देना है तो we have a simple example of sponges. तो sponges जो है हमने cellular level of organization है. ठीक है, cell जो है वो loose aggregates के form में arranged है. All the cells they are arranged in the form of loose aggregates. Okay, so such type of organization is known as cellular level of organization.
पर वो कहते हैं कि इफ वी प्रोसीड टू द नेक्स्ट फाइलम, अगर हम नेक्स्ट फाइलम की तरफ जाते हैं, दैट इज फाइलम सीलेंट्रेटा, जिसका अनदर नेम है फाइलम निडेरिया. ठीक है बेटे, तो व्हाट यू सी इन द निडेरियंस और इन द सीलेंट्रेट्स, दैट हियर अगेन द अरेंजमेंट ऑफ द सेल्स आर फाउंड, बट ऑल ऑफ दीस सेल्स देयर अरेंजमेंट इज अ कॉम्प्लेक्स टाइप, एज यू हैव स्टडीड इन केस ऑफ स्पॉन्जेस. इन फाइलम पोरिफेरा लूज एग्रीगेट ऑफ सेल्स आर प्रेजेंट, and there is a little bit division of labor among these cells, but in coelenterata ya nidaria ke andar bhi cells ko nazar aati hain, par ye sare cells jo hain unhone milke kya bana liye hain, tissues bana liye hain, and all of these cells theek hai who are now the part of the tissues, jo ki ab kiska part hai, tissues ka part hai. theek hai, so these tissues actually consist of such a type of cells which are similar in their structure and they are also start performing the similar type of functions too. Okay, so in coelenterata or in nidaria we have tissue level of organization. Ab thoda sa aur advance chalenge to kehte hain ki in case of platyhelminths, phylum platyhelminths jinko ki hum flatworms kehte hain, and other phylums, theek hai, jaise ascalmints jinko hum nemethylamints bhi kehte hain aur nematodes bhi kehte hain, ठीक है, जिन्हें हम सिंपली राउंड वॉर्म्स कहते हैं. तो इन केस ऑफ प्लैटीहेलमिंथ्स फ्लैट वॉर्म्स, एंड इन केस ऑफ एस्कल्मेंट्स दैट आर राउंड वॉर्म्स. ठीक है, व्हाट काइंड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इज सीन हियर, तो वी हैव ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, मींस बहुत सारे टिश्यूज जो है उनके अंदर काफी सारे सेल्स हैं, एंड सारे के सारे टिश्यूज जो है दे आर वर्किंग इन अ कोऑर्डिनेटेड फैशन टू फॉर्म डिफरेंट टाइप ऑफ ऑर्गन्स. Okay, beta. So this means that the phylum platyhelminths and nemethylamints or nematoda, they have the organ level of organization. थोड़ा सा और advance चलेंगे, तो उसके बाद कहते हैं कि in phylum Annelida, in phylum Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Chordata. ठीक है, organs they join together to perform specific functions. And सभी के सभी ऑर्गन्स जो हैं, व्हेन दे वर्क इन अ कोऑर्डिनेटेड मैनर, दे आर परफॉर्मिंग सम स्पेसिफिक टाइप ऑफ फंक्शंस, दे लेटर कॉन्स्टिट्यूट्स द ऑर्गन सिस्टम्स. तो इन्होंने क्या बना लिए हैं, ऑर्गन सिस्टम्स बना लिए हैं. तो सारे एडवांस्ड फाइलम्स जो हैं, जिसमें सारे मेंबर्स कॉर्डेट्स के आ जाते हैं, प्लस फाइलम एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा, तो ये सभी जो है उनमें ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, विच इज द एडवांस्ड लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. ओके बेटे, इसके अलावा वो कहते हैं कि ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो है वो सबसे एडवांस्ड टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है. द डिफरेंट टाइप ऑफ ऑर्गन सिस्टम मे बी प्रेजेंट इन द बॉडी ऑफ द एनिमल, इट मे बी डाइजेस्टिव सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम, नर्वस सिस्टम, ठीक है, एक्सक्रीटरी सिस्टम, कुछ भी हो सकता है. तो सभी तरह के ऑर्गन सिस्टम्स हैं. तो देखिए, देयर इज वन सिंपल एग्जांपल गिवन हियर. इन केस ऑफ फाइलम प्लैटीहेलमिंथ्स जिनको कि हम क्या कहते हैं, फ्लैट वॉर्म्स कहते हैं, तो हियर द डाइजेस्टिव सिस्टम को अगर हम स्टडी करते हैं, तो प्लैटीहेलमिंथ्स हैव ओनली अ सिंगल ओपनिंग. ठीक है, प्लैटीहेलमिंथ्स जो इनके अंदर एक सिंगल ओपनिंग होती है, वही उसके माउथ की तरह भी बिहेव करते हैं, और वही उसकी एनस भी होती है. ठीक है, तो सच टाइप ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम, एज इट इज नॉट द कम्प्लीट टाइप ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम, सो इट इज एन इनकम्प्लीट टाइप ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम. बट वो कहते हैं कि व्हाट इज द कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम, ए कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम वो डाइजेस्टिव सिस्टम है जिसमें माउथ और एनस जो है वो अलग अलग होती है. ठीक बेटे, तो उसी तरह से कहते हैं कि सर्कुलेटरी सिस्टम की अगर हम बात करें, तो सर्कुलेटरी सिस्टम जो है वो भी टू टाइप्स का हो सकता है. इट मे बी द ओपन टाइप ऑफ सर्कुलेटरी सिस्टम और इट मे बी द क्लोज्ड टाइप ऑफ सर्कुलेटरी सिस्टम. अगर हम मैमल्स का एग्जांपल देते हैं, तो वी ह्यूमन बीइंग्स आर आल्सो कम अंडर मैमल्स. सो वी नो दैट आवर सर्कुलेटरी सिस्टम इज अ क्लोज्ड टाइप ऑफ सर्कुलेटरी सिस्टम. ओके बेटे, बट इफ वी हैव टू गिव द एग्जांपल ऑफ द ओपन टाइप ऑफ सर्कुलेटरी सिस्टम, देन यू कैन गिव द एग्जांपल ऑफ क्लास इंसेक्टा व्हिच कम्स अंडर फाइलम आर्थ्रोपोडा. ठीक है, तो फाइलम आर्थ्रोपोडा के अंदर जितने भी इंसेक्ट आते हैं, उनके अंदर जो ब्लड है, इट इज नॉट रनिंग इन क्लोज्ड ब्लड वेसल्स, वेयर एज दिस ब्लड इज एक्चुअली प्रेजेंट इनसाइड ओपन कैविटीज व्हिच आर नोन एज सिनियोसिस, एंड ऑल द सेल्स एंड टिश्यूज ऑफ द बॉडी दे आर एक्चुअली पेक्ड विद दिस ब्लड दैट इज प्रेजेंट इन दिस कैविटी. ठीक है, तो कई बार जब आपके जो है फीट के नीचे इंसेक्ट आ जाता है,
So you see that a white color fluid it comes out from the cockroach or some other insect. So uska matlab yahi hai ki unke andar closed blood vessels are not present. Instead of closed blood vessel, the blood is actually present inside a central cavity. ठीक है, and the fluid that is present in this central cavity is known as hemolymph, and the cavity is known as hemiocene. Okay बेटे, ये सारी चीजें जो भी मैं बोल रही हूँ, it is written in the book, so no need to worry. तो मैंने first point आपको clear किया है कि we have four levels of organization. Cellular level of organization seen in phylum Porifera or sponges. Tissue level of organization that is seen in Coelenterata or Cnidaria. And then we have the organ level of organization in case of phylum Platyhelminths or flatworms and Esculents and roundworms. And organ system level of organization which is present in phylum Annelida, phylum Arthropoda, phylum Mollusca, phylum Echinodermata, which are spiny skinned animals, and all the classes of the phylum Chordate. ठीक है, Chordates हमने उनको बोला है जिनके अंदर notochord present हो. Okay, but a second character that is considered as a base of classification is a symmetry. ठीक है, तो symmetry word से हम क्या समझते हैं? तो कहते हैं कि कोई भी animal जो है उसकी body जो है वो किस तरह की जो है, ठीक है, particular shape रखती है, और जब हम उसकी body को cut करने की कोशिश करते हैं तो क्या हमें equal halves मिलते हैं किसी particular plane में? तो that is actually known as the symmetry. So if I am giving you the example of sponges. ठीक बेटे, तो स्पॉन्जेस आर द एसिमेट्रिक एनिमल्स. स्पॉन्जेस जो है वो एसिमेट्रिकल एनिमल्स हैं. सो इफ वी कट द बॉडी ऑफ द स्पॉन्ज इन एनी ऑफ द प्लेन, दे आर नॉट एबल टू ऑब्टेन इक्वल हाफ इन एनी ऑफ द प्लेन. सो सच टाइप ऑफ एनिमल्स आर एसिमेट्रिकल एनिमल्स. ओके बेटे, सेकेंड टाइप ऑफ सिमेट्री कौन सी है? रेडियल सिमेट्री. तो इन रेडियल सिमेट्री व्हेन यू कट द बॉडी ऑफ द एनिमल, ठीक है, अगर आप किसी एनिमल की बॉडी जो है उसको इस तरीके से डिवाइड करते हैं कि हमने उसकी कटिंग कैसे की है थ्रू द सेंट्रल एक्सिस. सेंट्रल एक्सिस जो है उसमें से हमने उसकी कटिंग की है. तो अगर वो कहते हैं कि सेंट्रल एक्सिस में से जब हम एनिमल की बॉडी को कट करते हैं तो हमें टू इक्वल आइडेंटिकल हाफ मिलते हैं, देन सच टाइप ऑफ सिमेट्री इज नोन एज रेडियल सिमेट्री. ठीक है, तो थ्री फाइलम्स कम अंडर दिस. फाइलम सीलेंट्रेटा, दे हैव रेडियल सिमेट्री. ठीक है, फाइलम पिनोफोरा जिन्हें हम सी वॉलनट्स कहते हैं, दे आल्सो हैव रेडियल टाइप ऑफ सिमेट्री. एंड थर्ड वन इज फाइलम इकाइनोडर्मेटा व्हिच आर नोन एज द स्पाइनी स्किन्ड एनिमल्स और स्टार फिशेज इसमें आ जाती हैं इकाइनोडर्म्स में. तो इनमें रेडियल सिमेट्री होती है. फिर से सुनेंगे, जब हम किसी एनिमल की बॉडी जो है उसको इस तरीके से कट करती है, ये कटिंग करते समय हम उसके सेंट्रल एक्सिस को कंसीडर करते हैं, यानी सेंटर में से हम उसे कट करते हैं और हमें टू इक्वल आइडेंटिकल हाफ मिलते हैं, देन सच टाइप ऑफ सिमेट्री इज नोन एज रेडियल सिमेट्री. ओके बेटे, नाउ व्हाट इज बाइलेटरल सिमेट्री. तो बाइलेटरल सिमेट्री में इफ यू कट द बॉडी ऑफ द एनिमल, ठीक है, इन एनी ऑफ द प्लेन, इफ यू कट द बॉडी ऑफ द एनिमल इन एनी ऑफ द प्लेन एक्स वाई एंड जेड, ठीक है, एंड यू आर एबल टू ऑब्टेन इक्वल हाफ. और अगर आपको जो है इक्वल हाफ मिलते हैं किसी भी प्लेन में कट करने पर, तो वो सिमेट्री जो है उसको बाइलेटरल सिमेट्री कहते हैं. ठीक है, तो ऑल ऑफ दीज आर रिटन इन योर बुक पेज नंबर 47 सेक्शन 1.2 सिमेट्री. आई एम गोइंग टू रीड इट फॉर यू. एनिमल्स कैन बी कैटेगराइज्ड ऑन द बेसिस ऑफ देयर सिमेट्री. स्पॉन्जेस आर मोस्टली एसिमेट्रिकल एनिमल्स. Any plane that passes through the center does not divide them into equal half. ठीक है, अगर किसी भी प्लेन में हम इनकी बॉडी को कट करें और हमें कभी भी इक्वल हाफ नहीं मिलते हैं तो एनिमल कैसा है? एसिमेट्रिकल है. उसके बाद देखिए रेडियल सिमेट्री. When any plane passing through the central axis of the body divides the organism into two identical halves. ठीक है, अगर हम एनिमल जो है उसकी बॉडी जो है उसको इस तरह से कट करते हैं कि सेंट्रल एक्सिस में से कटिंग करने पर हमें इक्वल हाफ मिलते हैं तो फिर रेडियल सिमेट्री है. तो रेडियल सिमेट्री इज फाउंड इन केस ऑफ सीलेंट्रेट्स, इन पिनोफोरा एंड इन इकाइनोडर्मेटा. ओके, एंड व्हाट इज बाइलेटरल सिमेट्री. सो बाइलेटरल सिमेट्री इज अ टाइप ऑफ सिमेट्री व्हेन वी कट द बॉडी ऑफ द एनिमल इन एनी ऑफ द प्लेन, देन ऑलवेज वी ऑब्टेन लेफ्ट एंड राइट इक्वल हाफ, देन सच टाइप ऑफ सिमेट्री इज नोन एज बाइलेटरल सिमेट्री. ओके बेटे, थर्ड जो करेक्टर कंसीडर किया गया है दैट इज डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन. ऑल ऑफ यू नो वेरी वेल
कि व्हेन द फर्टिलाइजेशन टेक्स प्लेस देन अ जायगोट इज फॉर्म्ड. जब भी फर्टिलाइजेशन होता है तो हमेशा जायगोट बनता है एंड दिस जायगोट लेटर कन्वर्ट्स इनटू द एम्ब्रियो. सो व्हेन द फॉर्मेशन ऑफ द एम्ब्रियो टेक्स प्लेस देन इनिशियली इन अ एम्ब्रियो थ्री एम्ब्रियोनिक लेयर्स आर फॉर्म्ड. ठीक है, जब भी कोई एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है ना तो उसमें थ्री एम्ब्रियोनिक लेयर्स होती है एंड आउटर लेयर इज नोन एज एक्टोडर्म, मिडल लेयर इज नोन एज मेसोडर्म एंड इनर लेयर इट इज नोन एज एंडोडर्म. ठीक बेटे, तो उसी के बेसिस पे हमने यहाँ पे एनिमल्स को क्लासिफाई किया है कि वेदर दे आर द डिप्लोब्लास्टिक टाइप ऑफ एनिमल्स और ट्रिप्लोब्लास्टिक टाइप ऑफ एनिमल्स. सो दोज एनिमल्स इन विच टू एम्ब्रियोनिक लेयर्स आर प्रेजेंट, ऐसे एनिमल्स जिसमें सिर्फ और सिर्फ टू एम्ब्रियोनिक लेयर्स हैं, आउटर लेयर एक्टोडर्म एंड इनर मोस्ट लेयर दैट इज एंडोडर्म, तो दीज एनिमल्स कम्स अंडर डिप्लोब्लास्टिक. ठीक है, अब देखिए ट्रिप्लोब्लास्टिक कौन से हैं, ऐसे एनिमल्स जिनकी बॉडी जो है उसमें एम्ब्रियो में थ्री एम्ब्रियोनिक लेयर्स प्रेजेंट हैं, आउटर लेयर एक्टोडर्म भी प्रेजेंट है, इनर लेयर एंडोडर्म इज ऑल्सो प्रेजेंट एंड इन बिटवीन द एक्टोडर्म एंड द एंडोडर्म द मिडल लेयर मेसोडर्म इज ऑल्सो प्रेजेंट. द सच टाइप ऑफ एनिमल्स आर नोन एज ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स. ओके बेटे, तो एवरीथिंग इज रिटन इन द बुक, आई एम अगेन रिपीटिंग. So animals in which the cells are arranged in two embryonic layers and external ectoderm and then internal endoderm, they are diploblastic. So underline the definition. So such a type of animals which are diploblastic are coelenterates. ठीक है, coelenterates जिनको हम cnidarians भी कहते हैं, जो phylum number 2 है, उसके members जो हैं वो diploblastic होते हैं. और कई बार वो कहते हैं कि जो middle layer है, वो पूरी तरीके से properly develop नहीं होगी. जैसे हम मेसोडर्म लेयर कहते हैं और वो अंडर डेवलप या अनडिफरेंशिएटेड लेयर की फॉर्म में होती है, जिसे हम मेसोजीलिया कहते हैं, एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में. ठीक है, तो इस तरह के जो एनिमल्स जो डिप्लोब्लास्टिक है उसमें मिडल लेयर जो है वो प्रॉपरली डेवलप नहीं होगी, मेसोजीलिया की फॉर्म में होगी, अनडिफरेंशिएटेड सेल्स की फॉर्म में होगी. पर ऐसे एनिमल्स ओके बेटे, जो एनिमल्स जो है वो ट्रिप्लोब्लास्टिक है उसमें मिडल लेयर अच्छे से डेवलप होगी, outer layer ectoderm is there, innermost layer endoderm is there and middle layer mesoderm is also there. So animals are triploblastic. So phylum Clati, helminth se lekar phylum chordates tak sare ke sare jo animals hain they are the triploblastic type of animals. Theek hai, phylum Clati, helminth to chordates, pata lag gaya triploblastic and triploblastic. Now what is coelom? So coelom is known as the body cavity. Theek hai, isko hum kaise samjhenge? तो कहते हैं कि आपकी जो बॉडी है उसको अगर हम अंदर की तरफ देखें तो व्हाट यू सी इनसाइड योर बॉडी, सो मेनी ऑर्गेनेल्स आर प्रेजेंट, सो मेनी ऑर्गन्स आर प्रेजेंट. ठीक है, आपकी बॉडी के अंदर कई सारे ऑर्गन्स होते हैं एंड सारे के सारे ऑर्गन्स विच आर प्रेजेंट इनसाइड योर बॉडी दे आर नॉट इन डायरेक्टली कॉन्टेक्ट विद द आउटर एनवायरमेंट. ये सारे जो है वो आउटर एनवायरमेंट के डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में नहीं है. ठीक है, इनके बीच में क्या प्रेजेंट है, एक बॉडी वॉल प्रेजेंट है जो इनको एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से क्या करती है, दूर करती है. तो देखिए बाहर की तरफ एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है, देन देयर इज अ बॉडी वॉल एंड इनसाइड द बॉडी वॉल व्हाट आर प्रेजेंट, तो सो मेनी डिफरेंट ऑर्गन्स आर प्रेजेंट. तो अब वो कहता है कि ऑल ऑफ दीज डिफरेंट ऑर्गन्स, ठीक है, विच आर नेक्स्ट टू योर बॉडी वॉल, बिटवीन द बॉडी वॉल एंड दीज ऑर्गन्स देयर इज अ कैविटी प्रेजेंट and that cavity is known as coelom. ठीक है, तो आपके body wall और आपकी body में present different organs के बीच में जो खाली जगह है उसे हम एक cavity कहते हैं जिसको हम coelom कहते हैं. तो there are some of the animals which have properly developed coelom or body cavity and some of the animals coelom is not there. ठीक है, और कुछ animals ऐसे हैं जिसके अंदर coelom कैसी है, partially developed. तो देखिए यहाँ पे मैं read कर रही हूँ, presence or absence of a cavity between the body wall and the gut wall is very important in classification. ठीक है, so body cavity which is lined by the mesoderm is called coelom. तो आपकी जो body cavity है उसके आसपास किसकी lining हो रखी है, mesoderm की lining हो रखी है. ठीक है, हमेशा याद रखिए कि आपकी body wall और आपके जो internal visceral organs है उसके बीच में जो cavity है it is known as a coelom cavity. तो those animals which possess this well-developed coelom, they are known as the coelomate.
उनको हम सिलोमेट्स कहते हैं, जिनमें बेल डेवलप से लॉन्ग प्रेजेंट. इफ यू हैव टू गिव द एग्जांपल ऑफ दोज एनिमल्स, तो यू मस्ट रिमेम्बर द एग्जांपल. इसमें आ जाएंगे एनिलिडा के सारे मेंबर्स, ठीक है, ऑल द एनिमल्स दैट बिलोंग टू द फाइलम एनिलिडा, फाइलम मोलस्का, फाइलम आर्थ्रोपोडा, फाइलम इकाइनोडर्मेटा, ओके, विच आर द स्पाइनी स्किन्ड एनिमल्स, एंड फाइलम हेमीकॉर्डेटा. हेमीकॉर्डेट्स वो हैं जिनमें नोटोकॉर्ड हाफ ऑफ द बॉडी में प्रेजेंट होती है, एंड कॉर्डेट्स. ठीक बेटे, ऑल ऑफ दीज आर सीडोमेट. उसके बाद वो कहते हैं कि देयर आर सम अदर एनिमल्स विच आर सीडो सीलोमेट. ठीक है, तो कौन से एनिमल्स को सीडो सीलोमेट बोला गया है? दोज एनिमल्स इन विच द सिलोम कैविटी, ऐसे एनिमल्स जिनके अंदर की बॉडी कैविटी, जिसको कि हमने सिलोम बोला है, ठीक है, दैट बॉडी कैविटी इज नॉट लाइंड बाय मेसोडर्म प्रॉपरली, इंस्टेड ऑफ मेसोडर्म लेयर पैचेस ऑफ मेसोडर्म लेयर आर प्रेजेंट. ठीक है, तो ऐसी सिलोम कैविटी जिसके आसपास मेसोडर्म लेयर जो है वो प्रॉपरली डेवलप नहीं है, बल्कि मेसोडर्म के स्मॉल पैचेस या पाउचेस की फॉर्म में मेसोडर्म लेयर जो है वो प्रेजेंट है, तो ऐसे एनिमल्स को सीडो सिलोमेट बोला गया, जिनमें सिलोम कैविटी जो है इसमें मेसोडर्म पार्शियली डेवलप. ठीक है बेटे, तो इसके एग्जांपल के अंदर एस्कल्मेंस आ जाते हैं. एस्कल्मेंस जिनको हम फाइलम नीमेथ्रामेंस भी कहते हैं, एंड दे आर नोन एज अराउंड वॉर्म्स. ठीक है, दे कम अंडर अराउंड वॉर्म्स. तो उसके बाद देखिए थर्ड टाइप ऑफ एनिमल्स, दे आर द एसिलोमेट. एज द नेम इटसेल्फ इंडिकेट, इफ दे आर एसिलोमेट दिस मीन्स द सिलोम कैविटी और सिलोम और बॉडी कैविटी इज एब्सेंट इन दीज एनिमल्स. ठीक है, तो ऐसे एनिमल्स जिनमें की सिलोम या बॉडी कैविटी एब्सेंट है, दे आर नोन एज एसिलोमेट्स. तो एसिलोमेट्स जो है उसमें प्लैटी हेलमेंट्स आते हैं. ओके बेटे, तो याद रखेंगे कि सिलोम क्या है. इट इज अ कैविटी दैट इज प्रेजेंट बिटवीन योर बॉडी वॉल एंड द विसरल ऑर्गन्स और योर इंटरनल ऑर्गन्स. ठीक है, एंड दिस बॉडी कैविटी इज एक्चुअली सराउंडेड बाय अ मेसोडर्म लेयर. इफ द मेसोडर्म लेयर प्रॉपरली लाइंड द बॉडी कैविटी सिलोम, then such type of animals are known as cilomates. If the cilom cavity is absent, then animals are known as acilomate. And if the cilom cavity, ठीक है, it is not surrounded by a properly developed mesoderm layer, instead of mesoderm layer, mesoderm pouches are there, then such type of animals are known as pseudocilomates. तो example याद रखेंगे, cilomates के अंदर annelid, mollusca, arthropoda और सारे echinodermata and chordates आ जाते. एंड ए सिलोमेट्स जो है उसमें प्रिमिटिव टाइप के एनिमल्स आ जाएंगे, जैसे फ्लैटी हेलमेंट्स और फ्लैट वॉर्म्स. और जो सूडो सिलोमेट है बेटे, उसमें एस्कल्मेंस या फिर राउंड वॉर्म्स आ जाएंगे. ओके, तो दिस इज करेक्टरिस्टिक नंबर 4. नाउ करेक्टरिस्टिक नंबर 5, दैट इज सेगमेंटेशन. देखो नेम से पता लग रहा है, देयर आर सम ऑफ द एनिमल्स विच हैव सो मेनी सेगमेंट्स इन द फॉर्म ऑफ डिजाइन दैट आर प्रेजेंट इन देयर बॉडी सरफेस. ठीक है, कुछ ऐसे एनिमल्स हैं जिनकी बॉडी सरफेस पे कई सारे डिजाइंस या सेगमेंट्स प्रेजेंट हैं. दे आर नोन एज मेटामेरिज्म. ठीक है, इसको हम मेटामेरिज्म कहते हैं या मेटामेरिक सेगमेंटेशन. इफ यू हैव टू सी सच टाइप ऑफ सेगमेंट, अगर आपने ऐसी सेगमेंट्स देखनी है, देन यू मस्ट सी द मेंबर्स ऑफ द फाइलम एनिलिडा. तो फाइलम एनिलिडा के जितने मेंबर्स हैं, ठीक है, एक उसमें से आपने देखा हुआ है, फॉर एग्जाम्पल अर्थवॉर्म. If you see earthworm during rainy season, you saw that so many segments they are present on the body surface of the earthworm. So this sequence of the segments, one after the another, is known as metamerism and the or metameric segmentation. So, देखो ऐसा नहीं है कि animal की body पे कोई designs है. All of these segments have some of the important internal organs present in these segments. ठीक है, तो किसी सेगमेंट में एनिमल का माउथ हो सकता है, किसी सेगमेंट में उसकी एनस हो सकती है, किसी में उसके जेनिटल ऑर्गन्स में भी देयर. ठीक है, तो ऑल ऑफ दीज सेगमेंट्स दे कंटेन द इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स ऑफ द एनिमल्स. दे आर नॉट ओनली द मेयर डिजाइंस. सो दिस फिनोमेना इज नोन एज सेगमेंटेशन. तो सेगमेंटेशन हमें ज्यादा जो है फाइलम एनिलिडा में नजर आती है, एंड फाइलम आर्थ्रोपोडा में भी आपको सेगमेंट्स जो है वो नजर आती है. अगर आपने कॉकरोच को ध्यान से देखा है, देन यू सी that so many segments they are present. Okay bete, so now next one is notochord. What is notochord? So notochord is a term that is used
ठीक है, इन प्लेस ऑफ स्पाइनल कॉर्ड इन फाइलम कॉर्डेट्स, तो फाइलम कॉर्डेटा के अंदर जो है नोटोकॉर्ड जो है वो प्रेजेंट होती है, तो नोटोकॉर्ड जो है वो स्पाइनल कॉर्ड की ही प्रीलिमिनरी फॉर्म है। ठीक है बेटे, तो नोटोकॉर्ड क्या है एक्चुअली, इट इज अ मेसोडर्मल डिराइव्ड रॉड लाइक स्ट्रक्चर। ठीक है, ये तीनों एम्ब्रियोनिक लेयर्स में से मेसोडर्म में से बनती है, और दिखने में कैसी है तो इन स्ट्रक्चर इट अपीयर्स लाइक अ रॉड, रॉड की तरह नजर आती है, एंड इट इज प्रेजेंट इन द डॉर्सल साइड ऑफ योर बॉडी। ठीक है बेटे, तो दिस फ्रंट साइड ऑफ माय बॉडी इज नोन एज द वेंट्रल रीजन एंड बैक साइड ऑफ माय बॉडी इज नोन एज द डॉर्सल रीजन। तो व्हेन यू टच द बैक ऑफ योर बॉडी व्हाट यू सी, अ हार्ड टफ स्ट्रक्चर इट इज एक्चुअली, ठीक है, यू फील अ हार्ड टफ रॉड लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट इन द डॉर्सल पार्ट ऑफ योर बॉडी which you call as spinal cord. So initially this spinal cord is known as notochord. So notochord jo hai wo dorsal side mein present hoti hai, and animals jo hai embryonic stages mein jo hai wo aapko nazar aati hai. So those animals which have a well developed notochord, they are known as chordates. And those animals which do not have such type of structure, aise animals jinme is tarah ka koi structure nahi hai, these animals they are known as the non-chordates. तो याद रखिए कि नॉन कॉर्डेट्स की अगर हम बात करें तो फाइलम नॉन कॉर्डेटा जो है उसमें पॉरीफेरा, फाइलम पॉरीफेरा से लेके फाइलम इकाइनोडर्मेटा तक आ जाएंगे। ठीक है बेटे, देखो कौन कौन से फाइलम आ जाएंगे, फाइलम पॉरीफेरा, फाइलम सीलेंड्रेटा, देन फाइलम पिनोफोरा, फाइलम यू कैन से प्लैटीहेलमेंस, फाइलम एस्कलमेंस, फाइलम एनीलिडा, ठीक है, फाइलम आर्थ्रोपोडा, फाइलम मोलस्का एंड फाइलम इकाइनोडर्मेटा, ये सारे जो हैं वो नॉन कॉर्डेट्स हैं। और कॉर्डेट्स जो हैं, ठीक है, उसके बाद कॉर्डेट्स आ जाती है, पर फाइलम नॉन कॉर्डेटा और कॉर्डेटा के बीच में एक हेमी कॉर्डेटा छोटा सा फाइलम है। तो हेमी कॉर्डेट्स दे, व्हाट इज द स्पेशल थिंग अबाउट दिस हेमी कॉर्डेट्स, तो दिस हेमी कॉर्डेट्स दे एक्चुअली हैव नोटोकॉर्ड प्रेजेंट इन देम इन देयर बॉडी, but throughout the body the notochord is not present, in half of their body notochord is present and half of their body is lacking with this notochord, so these comes under hemichordates. theek hai bete, to phylum chordata ki agar hum baat kare to phylum chordata jo hai uske andar kafi sare classes aa jati hain, theek hai, to class cyclostomata, then class chondrichthyes jise hum cartilage fishes kehte hain, class osteichthyes bony fishes, क्लास एम्फीबिया, सबको पता है एम्फीबियंस के बारे में, क्लास रेप्टिलिया, ठीक है, क्लास एबीज जिन्हें हम बर्ड्स कहते हैं, एंड क्लास मैमेलिया व्हिच इज द लास्ट क्लास ऑफ फाइलम कॉर्डेटा जिसमें हम सभी आ जाते हैं मैमल्स। ओके, सो ऑल ऑफ दीज दे हैव वेल डेवलप्ड नोटोकॉर्ड। तो ये मैंने आपको सब बता दिया कि व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक दैट द साइंटिस्ट दे जनरली कंसीडर फॉर क्लासिफाइंग दीज एनिमल्स, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन फोर टाइप्स, सेलुलर टिश्यू, ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम, सिमेट्री, ऑमेन टाइप ऑफ सिमेट्री आर देयर, तो एसिमेट्रिकल एनिमल्स आर देयर, रेडियल सिमेट्री इज देयर, एंड देन बायलेटरल सिमेट्री इज देयर। ओके, डिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक, टू एम्ब्रियोनिक लेयर्स एक्टोडर्म एंड एंडोडर्म डिप्लोब्लास्टिक एनिमल, थ्री एम्ब्रियोनिक लेयर्स एक्टोडर्म, मेसोडर्म, एंडोडर्म ट्रिप्लोब्लास्टिक। ओके, सिलोम इज अ बॉडी कैविटी। ओके, एंड इफ द एनिमल हैव वेल डेवलप्ड सिलोम सराउंडेड बाय मेसोडर्म लेयर टू सिलोमेट, if the partially developed mesoderm layer lining the cilom then it is pseudocilomate, and if cilom is absent then it is acilomate. Segmentation, characteristic design of segments present on the body surface of the animal possessing different type of important vital organs, it may be mouth, anus, genitals, etc. Okay, such type of segmentation is more dominantly found in phylum Annelida and phylum Arthropod. Notochord, it is a preliminary form of the spinal cord, it is a mesoderm derived rod like structure present in the dorsal side of the animal body, so those animals which have well developed rod like structure called notochord they are the chordates, and those animals which do not have such type of structure they comes under non chordates. theek hai, to chordates mein porifera se leke echinodermata tak, non chordates mein पॉरीफेरा से इकाइनोडर्मेटा तक, एंड कॉर्डेट्स जो है उसमें क्लास साइक्लोस्टोमेटा से लेकर क्लास मैमेलिया तक आ जाते हैं। ओके स्टूडेंट, तो दिस इज वेरी मच क्लियर टू यू। नाउ आई एम शोइंग यू अ चार्ट दैट कंटेन्स द डिटेल क्लासिफिकेशन ऑफ किंगडम एनिमेलिया।
ओके बेटे, सो ये चार्ट आपके लिए कोई न्यू नहीं है, आप सभी जानते हैं, यू हैव आल्सो लर्नड इट इन क्लास 9th टू. तो एनिमल्स, वी हैव क्लासिफाइड द एनिमल्स ऑन द बेसिस ऑफ टू ब्रॉड लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. सम एनिमल्स दे हैव सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, सम हैव टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. ओके बेटे, इफ द एनिमल्स ओनली हैव सेल्स एज द बेसिक यूनिट्स इन द फॉर्म ऑफ लूज एग्रीगेट्स, दैट इज सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, तो दिस मे बी पॉरीफेरा. ठीक है, ये पॉरीफेरा हो सकते हैं. और अगर एनिमल्स जो हैं वो कहते हैं कि वो टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन रखते हैं, तो उसके अंदर सारे एडवांस टाइप ऑफ एनिमल्स आ सकते हैं. फिर देखिए, अगर एनिमल्स में सिर्फ और सिर्फ सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, तो तीन तरह के एनिमल्स हो सकते हैं. ठीक है, नो बॉडी कैविटी, अगर कोई बॉडी कैविटी नहीं है तो एसिलोमेट है. अगर बॉडी कैविटी जो है वो पार्शियली डेवलप्ड है तो नेमाटोड है, जिन्हें हम राउंड वर्म्स कहते हैं. अगर ट्रू सिलोम प्रेजेंट है तो फिर वो कहता है कि ट्रू सिलोम जो है उसके बेसिस पे हमारे पास अलग अलग तरह के जो है आगे फाइलम्स हो सकते हैं. ठीक बेटे, अगर बॉडी कैविटी नहीं है तो सिलेंड्रेट और प्रेडीहेलमेंट हो सकते हैं. अगर सिलो सिलोमेट है तो नेमाटोडा हो सकते हैं. अगर ट्रू सिलोमेट है तो दो कंडीशंस हैं. मेसोडर्मल सेल्स फॉर्म अ सिंगल लेयर ड्यूरिंग द ग्रोथ ऑफ द एम्ब्रियो. ठीक है, मेसोडर्म सेल्स जो हमने सिंगल लेयर बनाई हुई है एम्ब्रियो के ग्रोथ के दौरान, तो बॉडी कैविटी के आसपास, तो फिर वो एनिलिडा, मोलस्का या आर्थ्रोपोडा हो सकते हैं. अगर सिलोम फॉर्म द पाउचेस पिंच ऑफ फ्रॉम द एंडोडर्म और कोई नॉट